दिस इज दी श्लोक व्हिच हैज इंस्पायर्ड श्रील प्रभुपाद मोस्ट। तो श्रील प्रभुपाद ये श्लोक में इसी श्लोक को लेके अपना लाइफ में बहुत आगे बढ़े हैं, और इसी श्लोक को उनका सबसे डियर मोस्ट श्लोक है भगवद गीता का। तो इसको बोलते हैं व्यवसायित्म का बुद्धि एक है गुरुनंदन बहु शाखाई अनंत बुद्ध अव्यवसाय नाम बुद्धि इंटेलिजेंस एका ओनली वन इहो इन दिस वर्ल्ड गुरुनंदन और बिलव्ड चाइल्ड ऑफ गुरु बहु शाखा हैविंग वेरियस ब्रांचेस ही इंडीड अनंत अनलिमिटेड चल्सो बुद्ध या इंटेलिजेंस अब विषय नाम अब दो जो आर नॉट इन कृष्णा कॉन्शसनेस। तो ट्रांसलेशन से लोगों पाठ कीजिए दो जो आर ऑन दिस पाथ आर रिजोल्यूट इन पर्पस एंड देयर एम इज वन ओ बिलवर्ड चाइल्ड ऑफ द पुरुष द इंटेलिजेंस ऑफ दो जो आर इरिजोल्यूट इज मेनी ब्रांच्ड। तो इन दिस पाथ मीन्स कृष्णा कॉन्शसनेस में तो जो ये दो जो इन दी पाथ आर रिजोल्यूट इन पर्पस एंड देयर एम इज वन वो फिक्स्ड है इस रास्ता में उसका एम पूरा एक ही है और एक फिक्स्ड है कि भगवत का सेवा करना भगवान का सेवा करना। तो दोज हु आर इन दिस पाथ ऑन दिस पाथ आर रिजोल्यूट इन पर्पस एंड देयर एम इज वन ओ बिलव्ड चाइल्ड ऑफ द कुरुज इंटेलिजेंस ऑफ दोज हु आर इरिजोल्यूट इज मेनी ब्रांच्ड पर्पस को बात की जाए a strong faith that by krishna consciousness one will be elevated to the highest perfection of life is called vyavasatmika intelligence. This chaitanya charitamrita madhya lila 22.62 states shraddha sabde vishwas kahe sudrudha nischay krishna bhakti kale kaile sarva karma krita hoy. Faith is shraddha sabde vishwas faith shraddha means faith. Faith means unflinching trust in something sublime. When one is engaged in the duties of Krishna consciousness, he need not act in relationship to the material world with obligations to family traditions, humanity or nationality. Fruitive activities are the engagements of one's reaction from past good or bad deeds. When one is awake in Krishna consciousness, he need no longer endeavor for good results in his activity. When one is situated in Krishna consciousness, all activities are on the absolute plane, for they are no longer subject to duality like good and bad. The highest perfection of Krishna consciousness is renunciation of the material conception of life. This state is automatically achieved by progressive Krishna consciousness. The resolute purpose of a person in Krishna consciousness is based on knowledge. Vasudeva Sarvamiti So Mahatma Sudulava. A person in Krishna consciousness is a rare good soul who knows perfectly that Vasudeva or Krishna is the root of all manifested causes. As by watering the root of a tree, one automatically distributes water to the leaves and branches. So by acting in Krishna consciousness, one can render the highest service to everyone, namely self, family, society, country, humanity, etc. If Krishna is satisfied by one's action, then everyone will be satisfied. Service in Krishna consciousness is, however, best practiced under the able guidance of a spiritual master who is a bona fide representative of Krishna, who knows the nature of the student and who can guide him to act in Krishna consciousness. As such, to be well versed in Krishna consciousness, one has to act firmly and obey the representative of Krishna, and one should accept the instruction of the bona fide spiritual master as one's mission in life. Srila Vishwanatha Chakravarti Thakur instructs us in his famous prayers for the spiritual master as follows. Yasya prasadat bhagavat prasado yasya aprasadam nagati kutopi dhyayan stupam sa tasya yashasti samdhyam vande guru shri charanarvinda. By satisfaction of the spiritual master, the supreme personality Godhead becomes satisfied, and by not satisfying the spiritual master, there is no chance of being promoted to the plane of Krishna consciousness. I should therefore meditate and pray
फॉर हिज मर्सी थ्री टाइम्स अ डे एंड ऑफर माई रेस्पेक्टफुल ऑबेसेंसेस टू हिम माई स्पिरिचुअल मास्टर. द होल प्रोसेस हाउएवर डिपेंड्स ऑन परफेक्ट नॉलेज ऑफ द सोल बियॉन्ड द कॉन्शियसनेस बॉडी नॉट थियोरेटिकली बट प्रैक्टिकली. When there is no longer a chance for sense gratification manifested in fruitive activities, one who is not firmly fixed in mind is diverted by various types of fruitive acts. Mogyanatirandasya Gyananjana Shalakaya Chakra Intuition Prashmashya Guru Vena. ये जो श्लोक है इसका प्रीवियस श्लोक में भगवान भी बोलते हैं. क्या बोलते हैं? स्वल्पों पर से धर्म से त्रायते बहुत त्रायते महत्व भयात. तो अगर भक्ति मार्ग में स्वल्पों पर से धर्म से त्रायते महत्व भयात, हम लोग अगर कुछ थोड़ा सा भी करते हैं भक्ति मार्ग में तो बहुत बड़ा बड़ा विपद से उद्धार कर देते हैं. तो हम लोग इसके बाद में ये देखते हैं कि तो स्वल्पमपि से धर्म से त्रायते महत्व भयात, तो ये धर्म क्या है? भगवान का सेवा करना रियल धर्म है. तो ये धर्म को प्रकृत माने सीरियसली करना पड़ेगा. ऐसा नहीं कि इसका कैसे करना है इसी श्लोक में बता जा रहा है. तो व्यवसायत्मक बुद्धि एक हो कुरुनंदन, हे कुरुनंदन, हे अर्जुन, कृष्ण को बोल रहे हैं उनको, व्यवसायत्मिक बुद्धि. तो व्यवसायी का जो बुद्धि होता है, व्यवसाय एक बिजनेसमैन, उसका बुद्धि कैसा है? तो हम लोग जानते हैं कि एक व्यवसायी का सबसे बुद्धि ये रहता है कि कैसे प्रॉफिट मिले. कुछ भी करे उसको पहले देखेगा प्रॉफिट मिलेगा नहीं मिलेगा, तभी कुछ काम करेगा. तो हर वक्त में वो लेता है कितना प्रॉफिट मिलेगा, अगर लॉस होगा तो नहीं करूँगा. तो व्यवसायत्मक बुद्धि मतलब वही टाइप का है कि एक व्यवसायी का जिसे बुद्धि है उस टाइप का एक बुद्धि होना चाहिए. तो हमारा भी तो व्यवसायी का जो एनी बिजनेसमैन इज हैविंग वन सिंगल पॉइंट अटेंशन ऑफ व्हाट वाज प्रॉफिट, प्रॉफिट क्या होगा या नहीं होगा, उसी हिसाब से वो काम करता है. तो एक ही कुरुनंदन, एक ओनली वन, तो सिंगल पॉइंट अटेंशन में होना चाहिए. बहुशाखाई अनंतस्य बुद्धे अव्यवसायिनः, जो व्यवसायी नहीं है उसका बुद्धि क्या होता है? उसका बुद्धि मेनी ब्रांच्ड है. जो व्यवसायी है वो ओनली वन इंटेंशन उसका रहता है, वन पॉइंट अटेंशन रहता है कि आई हैव टू मेक प्रॉफिट. प्रॉफिट होगा तो बिजनेस में तभी हम उसको उस देश में जाएंगे, प्रॉफिट नहीं होगा तो वो नहीं जाएंगे. तो इसीलिए जो व्यवसायी है, जो बिजनेसमैन नहीं है, उसका जो माइंड है डिफरेंट डायरेक्शन में रहता है. बहुशाखा मैनी ब्रांच. तो हम देखे हैं, हमारा भी एक रिलेशन है थे, तो वो पहले बहुत धनी थे, एक बिजनेस किए थे. वो बिजनेस में ध्यान नहीं दिए, वो लोगों के हाथ में छोड़ दिए. एक चावल का बिजनेस स्टार्ट किए थे, तो एक जगह से ट्रक में लाते थे, लेकिन दो तीन आदमी उनका रहता था, वो देखता था बिजनेस. तो वो बिजनेस में वो हिसाब नहीं रखते थे, जो पैसा आता था उसका प्रॉफिट हो रहा है नहीं हो रहा है, एक ट्रिप में क्या हो रहा है, तो छोड़ दिया ऐसे. कुछ दिन के बाद में देखे कि ही वॉन्ट इन लॉस, और उसके बाद में उनका जितना ज़मीन था उसको भी बेचना पड़ा. तो लोग तो जो उनका थे वो ट्रक में जाते थे बिजनेस करते थे, ये तो ओवरऑल थे, तो वो देखे नहीं तो प्रॉफिट हो रहा है नहीं हो रहा है. तो हर ट्रिप में प्रॉफिट होना चाहिए, कितना प्रॉफिट हुआ, कम हुआ ज़्यादा हुआ, तो ये सब व्यवसायी का काम है. अगर व्यवसायी का वो प्रॉफिट नहीं देखेगा तो उसका बिजनेस डाउन हो जाएगा, और उसका अपना बिजनेस डाउन नहीं हुआ उनका पूरा फैमिली का, क्योंकि वो जितना भी लोन कर लिए उसमें वो लोन को सब अपना जमीन जमींदारी था उसको बेच के फिर देना पड़ा. तो उनका भाई भी है, वो भी सफ़र किए, क्योंकि बड़ा भाई वो बिजनेस करके लॉस कर दिया और सारा ज़मीन बेच दिया, तो इसलिए वो क्या करेंगे. तो इसलिए व्यवसायी करना है तो सिंगल पॉइंट अटेंशन में प्रॉफिट का ओरिएंटेड करके रखना पड़ेगा. और जिसका बिजनेस में डिफरेंट माइंड है, कोई बोलता ठीक है हाँ बिजनेस बिजनेस अपना जगह में चल रहा है, मैं अपना दूसरा डायरेक्शन में देखूंगा, तो प्रॉफिट हो रहा है नहीं रहेगा चेक नहीं करता है, तो कुछ दिन के बाद में देखेगा कि वो टोटली बिजनेस डूब जाता है. तो उस टाइप का हम प्रैक्टिकली भी देखे हैं.
और इतना धनी थे, जमींदार घर में थे, लेकिन वो बहुत डाउन हो गया, तो एक जनरेशन चला गया उसमें। इसलिए ये जो है हम लोग का भी है, जो कृष्णा कॉन्शियसनेस है जो है, इसमें एक ही चीज़ होना चाहिए, वन पॉइंट, सिंगल पॉइंट इंटेंशन होना चाहिए। हम लोग क्या करते हैं, मैनी ब्रांच डे है, एक पेड़ में बहुत सारा शाखा रहता है, अगर एक शाखा रहेगा तो उसमें जितना पानी डालोगे तो एनर्जी एक डायरेक्शन में जाता है, अगर मैनी ब्रांच डे तो उसमें सारे डायरेक्शन में पानी चला जाएगा, या जो आप खाना देते हो या जो पानी डालते हो वो डिफरेंट डायरेक्शन में चला जाएगा। इसलिए हमारा भी टेंशन में रहना चाहिए। तो हम लोग का 10 पॉइंट्स अटेंशन रहता है, 12 पॉइंट, 50 पॉइंट्स, तो हम लोग का एक डायरेक्शन में ऑफिस देखना है, एक डायरेक्शन में घर देखना है, एक डायरेक्शन में आप सोसाइटी को देखना है, एक डायरेक्शन में फ्रेंड्स को देखना है, एक डायरेक्शन में कोई एसोसिएशन में हम जुड़ा है उसको देखना है, हाँ। लेकिन भगवान के लिए हमारा सिंगल पॉइंट अटेंशन नहीं है। सपोज ऑफिस से हम लोग आया या कोई बिजनेस करके आया शाम को, तो हम लोग उसमें टाइम नहीं देते हैं, क्योंकि हम लोग का अटेंशन बहुत जगह में है। मेरे को भी शुरू में एक डिवोटी बोले थे जी प्रभु आपका जो है ना अटेंशन पूरा एक डायरेक्शन में रखना, अगर आप 1000 चीज़ को सोचते रहोगे या 1000 चीज़ में माइंड दोगे तो आप ये भक्ति मार्ग में आगे बढ़ना मुश्किल होगा। तो इसीलिए हम लोग भी क्या करते हैं ना, ये इसकन जो कृष्ण कॉन्शियसनेस में हम लोग पार्ट टाइम जॉब रखते हैं, पार्ट टाइम, ये थोड़ा सा कर लेंगे तो हो जाएगा। तो ठीक है, स्वल्पों पे से धर्म से त्रायते महत्व भयात होता है, इसका प्रीवियस लोग में तो थोड़ा सा भी किए तो बड़ा बड़ा भय से हम लोग उद्धार मिल जाता है, लेकिन अगर उसको फुल पॉइंट अटेंशन देंगे तभी तो इस लाइफ में भगवत धाम को जा सकते हैं। लेकिन हम लोग फुल अटेंशन नहीं देते हैं, थोड़ा सा कुछ टाइम है वो शाम को वो भी टाइम नहीं दे पाते हैं, और हमारा 1000 चीज़ शाम को एंगेजमेंट रखेंगे, सबे 1000 एंगेजमेंट रहेगा तो कैसे क्या होगा, तो हमारा एनर्जी, हमारा फोकस डिफोकस हो जाएगा, एनर्जी डिफरेंट डायरेक्शन में डिवाइड हो जाएगा, हम आगे बढ़ नहीं पाएंगे। तो इसलिए दो जो रिजोल्यूट इन दिस पर्पस, देयर एम इज वन, ओनली सिंगल पॉइंट अटेंशन है, और बिलवर चाइल्ड ऑफ द गुरु है अर्जुन, द इंटेलिजेंस ऑफ दो जो इरिजोल्यूट इज मैनी ब्रांच। इसला प्रभुपाद का ये जो श्लोक है, इसला प्रभुपाद इस श्लोक से बहुत सिंगल पॉइंट अटेंशन में इसी श्लोक को लेके अपना लाइफ को आगे बढ़े थे, क्योंकि उनका गुरुदेव इसला भक्ति चंद्र सुरेश ठाकुर बोले थे, यंग मैन व्हेन एवर यू हैव मनी यू प्रिंट बुक्स एंड प्रिंट द मैसेज ऑफ लॉर्ड चैतन्य प्रभु इन वेस्टर्न कंट्री प्रिंट द बुक्स। तो इसलिए उनका एक ही पॉइंट अटेंशन था, गुरुदेव क्या बोला है तो उसी को देखते हुए उसी को सुनते हुए 40 साल 42 साल 43 साल उसको फोकस किया। उसके बाद में वो अमेरिका गए, वहाँ प्रीचिंग स्टार्ट किए थे। तो ये प्रभुपाद का जो अटेंशन है इसी श्लोक से वो बनाए थे। स्ट्रॉन्ग फेथ इज दैट बाई कृष्णा कॉन्शियसनेस एलिवेट टू हाईएस्ट परफेक्शन लाइफ इज कॉल्ड व्यवसाय। वन पॉइंट अटेंशन नहीं होता है तो हम लोग इसलिए श्रद्धा शब्द विश्वास कहे सुदृढ़ निश्चय कृष्ण भक्ति कहले सर्व कर्म कृत है। तो हम व्यवसाय में बुद्धि इंटेलिजेंस नहीं रहता है क्योंकि हमारा फेथ कृष्णा कॉन्शियसनेस में स्ट्रांग नहीं है। श्रद्धा शब्द विश्वास कहे सुदृढ़ निश्चय कृष्ण भक्ति कहले सर्व कर्म कृत है। दैट मीन्स श्रद्धा मीन्स क्या है, जो कृष्ण भक्ति कहले सर्वकर्म कृत है, तो कृष्ण भक्ति करने से सब काम हो जाता है। तो इसीलिए लोग सोचेंगे तो फिर क्या करेंगे, कृष्ण भक्ति करते रहेंगे तो ऑफिस नहीं जाएंगे, या बिजनेस नहीं करेंगे, तो खाना परचेजिंग करना है कोई मटेरियल घर के लिए खाना बनाने के लिए नहीं लाएंगे तो ऑटोमेटिकली हो जाएगा, तो ये फेथ नहीं होता है हमारा। यस इट इज पॉसिबल, बट फॉर ए पर्सन हु इज वेरी सिंसियर हाईली एलिवेटेड सोल फॉर देम इट इज पॉसिबल एज बिकॉज वी आर नॉट इन दैट पोजिशन, तो हमारा उतना श्रद्धा नहीं होता है। तो श्रद्धा कैसे होता है, रेसिप्रोकेट करने से होता है। तो हम लोगों का भगवान का अपने भरोसा है, भरोसा करके चलते रहेंगे तो भगवान उसी हिसाब से रेसिप्रोकेट करते हैं। लेकिन हमारा भगवान के ऊपर भरोसा नहीं है, अवश्य रक्षिवे कृष्ण विश्वास भगवान, कृष्ण विल डेफिनेटली प्रोटेक्ट अस। हम लोग ये फेथ नहीं है, क्यों फेथ नहीं है, क्योंकि हम उनका साथ में जुड़ा नहीं रहते हैं, हमारा सिंगल पॉइंट अटेंशन नहीं है। तो इसलिए
हमारा तो मेनी ब्रांच है, हम तो थोड़ा टाइम भगवान के लिए देते हैं, रेस्ट ऑफ द टाइम मेटलिस्टिक एक्टिविटीज के लिए दे देते हैं। तो इसीलिए टाइम हो, मनी हो, रिसोर्सेस हो, शरीर है, बुद्धि, ज्ञान, सब कुछ भगवान के लिए देना चाहिए, लेकिन हम लोग उसको थोड़ा थोड़ा देते हैं भगवान के लिए, या कोई कुछ भी नहीं देते हैं, और रेस्ट टाइम भगवान के लिए, रेस्ट और अपॉर्चुनिटीज भगवान के लिए नहीं देते हैं। तो इसीलिए हमारा विश्वास नहीं आता है। तो फेथ मीन्स अनफ्लिंचिंग फेथ, अनफ्लिंचिंग ट्रस्ट इन समथिंग सब्लाइम। व्हेन वन इज एंगेज इन द ड्यूटीज ऑफ कृष्णा कॉन्शियसनेस, ही नीड नॉट एक्ट इन रिलेशनशिप टू द मेटेरियल वर्ल्ड विद ऑब्लिगेशन टू द फैमिली ट्रेडिशन, ह्यूमैनिटी और नेशनलिटी। तो हम लोग बोलते हैं कि हमारा फैमिली के लिए ऑब्लिगेशन है, नेशन के लिए है, ह्यूमैनिटी के लिए है, सोसाइटी के लिए है, ये इतना सारा रहेगा तो हम लोग सबके लिए टाइम देंगे, भगवान के लिए नहीं देंगे। तो इसलिए हमको जानना पड़ेगा कि भगवान सबका जड़ है। तो ये जो ट्रेडिशन, ह्यूमैनिटी है, नेशनलिटी है, फैमिली है, सबका जड़ में भगवान है। तो अगर यथा तरुण मूल निशन त्रिपंथी तस्कंध बुझो उपसाखा, तो जैसे हमारा पेड़ का जड़ में पानी देते हैं तो हर ब्रांच को मिल जाता है। तो इसलिए कृष्ण भक्ति को सर्वकर्म कृत है, भगवान का भक्ति करने से ऑटोमेटिकली सब कोई सेटिस्फाई हो जाएंगे, सब कोई सेटिस्फाई होगा। तो जस्मिन तुष्ट जगत तुष्ट, तो भगवान अगर सेटिस्फाई हो जाते हैं तो जगत का सब कोई, सब लिविंग एंट्रीज हमको सेटिस्फाई हो जाएगा। लेकिन हम इंडिविजुअली एक आदमी को ट्राई करेंगे सेटिस्फाई करने के लिए, सपोज हम लोग बॉस को ट्राई करेंगे तो उसी को सेटिस्फाई करते करते कभी कभी हम जूनियर को भी डिसेटिस्फाई करते हैं, हाँ कभी कभी फ्रेंड्स को डिसेटिस्फाई करेंगे, तो कभी कभी फैमिली में एक आदमी को सेटिस्फाई करेंगे तो रेस्ट को डिसेटिस्फाई कर देंगे। तो इस टाइप का होता है। तो लेकिन भगवान के पास में अगर सरेंडर होकर भगवान का सेवा करेंगे तो ऑटोमेटिकली सबको हम सेटिस्फाई कर सकते हैं। क्यों? कि भगवान सेटिस्फाई हो जाएंगे तो हमको सबको ही सेटिस्फाई हो जाएंगे। जैसे हम एक एग्जाम्पल देखते हैं, दुर्योधन ने मांगा दुर्वासा मुनि को, ये वर मांगा था कि आप एक दिन जाइएगा, जब द्रौपदी ने खाना खा लिए होंगे तभी आपका शिष्य लोग को लेके, युधिष्ठिर महाराज जब जंगल में थे वह वनवास में, तो वहाँ पे जाके वन में जो रहते थे तो वहाँ पे जाके आप पहुँच जाना और वहाँ पे आप उनको लंच करने के लिए मांगना। तो इसलिए दुर्योधन का ऊपर में वो खुश थे, इसलिए वो गए और जाके पहुँच गए और बोले कि हम आज भी, हमारा 10,000 शिष्य है, हम आपका ये घर में आज जो कुड़िया में हम लोग आज प्रसाद सेवन करेंगे। तो उसके बाद में बोले हम जा रहे हैं, हम स्नान करके आ रहे हैं। उसी टाइम में युधिष्ठिर महाराज पूछे कि द्रौपदी को, द्रौपदी माता जी को पूछे कि आपका जो अक्षय पात्र है तो उसमें कुछ है क्या? तो द्रौपदी बोले कि जो अक्षय पात्र है, ये जो सनगढ़ दिए थे सूर्यदेव, तो बोलते ये इसमें तो हम जब तक मैं लास्ट में नहीं खाना खाऊंगी तब तक जितना भी लोग आएंगे तो इससे अक्षय पात्र है, क्षय नहीं होगा, इसमें सब कुछ प्रसाद मिल जाएगा। लेकिन जब हम लास्ट को ले लिए होंगे तब तो नहीं होगा, इसलिए हम तो ले चुके हैं। तो उस टाइम कृष्ण को स्मरण किए तो कृष्ण पहुंच गए और कृष्ण आके द्रौपदी को पूछे कि अक्षय पात्र को लेकर आओ। तो बोलते अक्षय पात्र में तो हम लोग तो खाना खा चुके हैं तो क्या करेंगे, नहीं फिर भी लेके आओ। तो उसमें लेने के बाद में देखते हैं कि एक छोटा सा साग का टुकड़ा लगा था, तो भगवान उसको तुरंत लेके अपना खा लिए। तो भगवान खा के संतुष्ट हो गए, तो वो भगवान संतुष्ट हो गए तो पूरा जगत संतुष्ट हो जाता है। तो उस टाइम में फिर भगवान भीम जी को भेजे, भीमसेन आप जाके देखो, उनको बुला के लाओ, दुर्वासा मुनि और उनका शिष्य लोग नहाने के लिए गए थे, क्या कर रहे हैं, उनको बुला के लाओ। तो भीमसेन ने भी डाउट नहीं किया, भगवान बोले हैं तो वो बोले ठीक है मैं जा रहा हूँ। तो जाके उनको बुला करने के लिए गए, तो उस टाइम में देखते हैं कि वो जो नदी का किनारे में वो लोग सब लेटे हुए हैं और उनका जो बोल रहे हैं कि हम लोग का भूख नहीं है। वो दूर से जब देखते हैं बुलाने के लिए तो फिर देखें कि ये तो भीमसेन आ रहे हैं, तो युधिष्ठिर महाराज का जो ऑलरेडी कुछ प्रसाद बना दिए होंगे तो हम लोग जाएंगे खाना तो एक कनिका भी एक ग्रेन्स भी नहीं ले सकते, तो उनको तो ऑफेंस होगा। तो इसलिए वो डर से दूर दूर से भाग गए, बोलते हम दूसरा दिन आएंगे। तो इसी से पता चला भगवान को अगर थोड़ा सा सेटिस्फाई हम कर लेंगे तो उनका वो सेटिस्फाई होने से पेड़ का जड़ में जो अगर पानी देंगे जैसे सेटिस्फाई हो जाता है हर ब्रांचेस लीव्स,
उसी टाइप का भगवान को अगर सेटिस्फाई कर लेंगे, जस्मिन तुष्ट जगत तुष्ट, तो ये फेथ हमारा नहीं रहता है, क्योंकि हम भगवान के ऊपर में फुली सरेंडर नहीं है, या होल टोटल लाइफ हम भगवान को लिए नहीं दे रहे हैं, हम तो पार्ट टाइम जॉब में रहते हैं, पार्ट टाइम कृष्ण कॉन्शियसनेस करते हैं, तो हमारा फेथ इसलिए बढ़ता नहीं है। तो इसलिए ये भगवान के लिए सब कुछ करेंगे तो तभी हमारे ऊपर में विश्वास आएगा भगवान के ऊपर में, कि क्योंकि सपोज हम कोई फ्रेंड है हमारा, उसके लिए हम कभी भी हेल्प नहीं करेंगे, तो हमारा फ्रेंड का साथ में जो रिलेशनशिप है उतना स्ट्रांग नहीं होता है, या फेथ नहीं रहता कि वो हमको विपद में उद्धार करेगा। तो ये सबसे बड़ा फ्रेंड तो भगवान है, तो भगवान के साथ में हमारा संपर्क को स्ट्रांग रखना पड़ेगा, उनके लिए कुछ करना पड़ेगा, उनका जो इंस्ट्रक्शन दिया है उसको फॉलो करना चाहिए, वो अगर हम नहीं करेंगे तो हम लोग आगे नहीं बढ़ पाएंगे, या हमारा फेथ वहाँ पे नहीं रहेगा, तो भगवान का साथ में हमारा जो संपर्क है वो डाउन हो जाएगा। इसीलिए यहाँ पे ये बोला जाता है कि फ्रूटिव एक्टिविटीज आर एंगेजमेंट्स ऑफ वन्स रिएक्शन फ्रॉम पास्ट गुड और बैड डीड्स व्हेन वन इज अवेक इन कृष्णा कॉन्शियसनेस इन इनऑल नो लॉन्गर एंडेवर फॉर गुड रिजल्ट्स इन हिज एक्टिविटीज। अगर भक्त ये रास्ते में स्ट्रांग है तो सेपरेटली कोई गुड रिजल्ट के लिए ट्राई करना जरूरत नहीं है, क्योंकि भगवान जानते हैं हमारा क्या रिक्वायरमेंट है और उसी हिसाब से फुलफिल करते हैं, हमारे लिए जो बेस्ट है वही करेंगे। तो व्हेन वन इज सिचुएटेड इन कृष्णा कॉन्शियसनेस ऑल एक्टिविटीज आर ऑन द एब्सोल्यूट प्लेन और दे आर नो लॉन्गर सब टू लाइक गुड एंड बैड। तो एब्सोल्यूट प्लेन मीन्स वहाँ पे गुड बैड डुअलिटीज नहीं है। तो हम लोग भगवान का रास्ते में रहेंगे, कॉन्शियसनेस हमारा भगवान का पास में जुड़ा रहेगा, तो हम लोग ऑटोमेटिकली ये एब्सोल्यूट प्लेन में मीन्स उसमें अच्छाई बुराई कुछ नहीं, सब अच्छा ही है। तो द हाइस्ट परफेक्शन कृष्ण कॉन्शियसनेस इज रिनाउंसिएशन ऑफ द मटेरियल कॉन्शियसनेस लाइफ। तो हाइस्ट कॉन्शियसनेस हम कृष्ण कॉन्शियसनेस में क्या आता है, हमारा मेटेरियल कॉन्शियसनेस मीन हम शरीर नहीं है, हम आत्मा है, इसको हम रियलाइज कर सकते हैं। दिस स्टेट इज ऑटोमेटिकली अचीव बाय प्रोग्रेसिव कृष्ण कॉन्शियसनेस। वो कैसे होगा, थियोरेटिकली नहीं होगा, बार बार भगवान का सेवा में कृष्ण कॉन्शियसनेस में रहेंगे तो हमारा चैतन्य मार्जन होगा, तो हमारा जो ओरिजिनल पोजिशन ईश्वर से जो हमारा संपर्क क्या है, जीवन स्वरूप है कृष्ण नित्यदास, उसको रियलाइज कर सकते हैं। तो द रिजल्ट पर्पस ऑफ पर्सन इन कृष्ण कॉन्शियसनेस इज बेस्ड ऑन नॉलेज। तो हम लोग ज्ञान नहीं है तो नहीं जानेंगे कि कौन सा चाहिए कौन सा गलत है, तो भगवान का सेवा करना है या और दूसरा किसका सेवा करना है, सेल्फ रियलाइजेशन में रहना है या सेंस ग्रेटिफिकेशन में रहना है, तो ये प्रकृति ज्ञान जो है भगवान से हम जुड़ने से ये प्रकृति ज्ञान मिलता है, क्योंकि भगवान सब ज्ञान का अधिकारी है, भंडार है। तो एक भगवान का सेवा करेंगे तो ऑटोमेटिकली नॉलेज एंड रिनाउंसिएशन दोनों आ जाता है, क्योंकि भक्ति देवी का दो जो बेटा है, एक ज्ञान एंड वैराग्य दो, तो ये ऑटोमेटिकली उज्जापित हो जाएगा जब भगवान का भक्ति करेंगे। तो वासुदेव सर्वमिति समाहता शुद्ध लवन, वासुदेव में भी एवरीथिंग, हाँ जो ये पर्सन जो भक्ति मार्ग रहता है वही जान सकता है। तो ये पर्सन कृष्ण कॉन्शियसनेस रियर गुड सोल हु नोज परफेक्टली दैट वासुदेव और कृष्णा इज द रूट ऑफ ऑल मैनिफेस्टेड कॉजेस। तो वासुदेव मीन्स कॉज ऑफ कॉलेज, द वर्ड ऑफ मीनिंग ऑफ वासुदेव मीनिंग इज द कॉज ऑफ ऑल कॉजेस मीनिंग है। तो भगवान सारे आप जो भी कुछ भी कारण देखो, कॉज देखो, उसका एक कारण होता है, उसका पीछे में और एक कारण रहता है, उसका पीछे और एक कारण रहता है, ये होते होते जो कारण है लास्ट में पहुंचता है भगवान का पास में। दैट मीन्स भगवान से सब कुछ शुरू होता है और भगवान में से ही सब भगवान का पास में सब कुछ खत्म होता है। तो ये आदि है, वही अनंत है, तो उन्हीं से सब शुरू होता है, उन्हीं से वो मिलता है। तो बाई एज बाई वाटरिंग the root of a tree one ultimately distributes water to leaves and branches, so by acting Krishna consciousness one can render high service to anyone everyone namely self family society country humanity etc. if Krishna is satisfied by one section then everyone will be satisfied. So jasmin tushta jagat tushta yahi wala hai. To hum log bhagwan ko satisfy kar denge to automatically sab kuch ko hum satisfy kar sakte hain. So as by watering the root of a tree one automatically distributes water to leaves, जैसे जड़ में पानी देंगे तो उनका ब्रांच ब्रांच में पानी पहुंच जाता है, सिमिलरली भगवान को सेटिस्फाई करेंगे, जैसे हम लोग एग्जांपल अभी देखा कि दुर्वासा मुनि, तो भगवान कृष्ण आके उसको छोटा सा साग का टुकड़ा ले लिए तो वो खुश हो गए तो पूरा जगत खुश हो गया। तो सर्विस इन कृष्ण कॉन्शियसनेस, तो हमारे भी लाइफ में हम कुछ रियलाइज किए हैं कि हम लोग सोचते हैं कि इसको सेटिस्फाई करो, 15 आदमी को अलग से सेटिस्फाई करो, सेटिस्फाई करो। अगर कृष्ण को सेंटर में करके रखना है तो कर सकते हो, यानी कृष्ण को छोड़ के सेपरेटली सेटिस्फाई करने के लिए ट्राई करेंगे तो वो कभी भी उनको सेटिस्फाई नहीं कर सकते हैं। आप एक आदमी को जितना भी उसका रिक्वायरमेंट है फुलफिल करते जाओ तो उसका डिमांड और भी बढ़ता जाता है। इसीलिए कोई भी आदमी को एक आदमी को सेटिस्फाई करना फैमिली में भी मुश्किल होता है,
तो हम लोग फिर जितना लोग है जिसे हम मिलते हैं उनको क्या सेटिस्फाई करेंगे। तो लेकिन जब अगर हम कृष्ण का सेवा में एंगेज रहेंगे, सबको कृष्ण का जो अंश विशेष बोल के देखेंगे तो उसी हिसाब से रखेंगे, तो हम सबको सेटिस्फाई कर सकते हैं। जो कृष्ण सेटिस्फाई हो जाएंगे तो सबको ही सेटिस्फाई हो जाएंगे। तो वन हु नोज द नेचर ऑफ द स्टूडेंट, हाँ, तो सर्विस इन कृष्ण इज हावर बेस्ट प्रैक्टिस अंडर एबल गाइडेंस ऑफ स्पिरिचुअल मास्टर। तो हम लोग अपना भी कोई कृष्ण कॉन्शियसनेस में हम लोग सोचते हैं किसको छोड़ें किसको पकड़ें, क्योंकि सिंगल पॉइंट अटेंशन होगा तो मतलब बहुत लोगों को नेग्लेक्ट करना पड़ेगा। लेकिन नेग्लेक्ट करना नहीं है, लेकिन जितना मिनिमम रिक्वायरमेंट है उसको फुलफिल करना है, लेकिन उसी को पूरा लाइफ का एम रखना नहीं है। तो वो कैसे करना है ना, स्पिरिचुअल मास्टर का जो गाइडेंस में रह के उसको करना पड़ेगा। तो हुई बोनाफाइड रिप्रेजेंटेटिव कृष्णा, बिकॉज स्पिरिचुअल मास्टर दी बोनाफाइड रिप्रेजेंटेटिव कृष्णा। तो हु नोज द नेचर ऑफ द स्टूडेंट एंड हु कैन गाइड हिम टू एक्ट इन कृष्णा कॉन्शियसनेस। तो गुरुदेव जानते हैं कौन सा स्टूडेंट किस टाइप का है, क्या नेचर का है, उस टाइप का सेवा देंगे। तो वो उसी सेवा में कोई कोई गाना गाने में एक्सपर्ट होगा, कोई कुछ क्लास देने में एक्सपर्ट होगा, कोई डिफरेंट डिफरेंट सेवा में एंगेज रहेगा, उसका एक्सपर्टाइज है, तो उसको उसी टाइप का एक्सपर्टाइज में एंगेज करना है। तो एज सच टू बी वेल अवर्स इन कृष्णा कॉन्शियसनेस, वन इज टू एक्ट फार्मली एंड ऑब्वे द रिप्रेजेंटेटिव ऑफ कृष्णा एंड वन शुड एक्सेप्ट द इंस्ट्रक्शन ऑफ द बोनाफाइड मास्टर एज वन मिशन इन लाइफ। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो टू बी वेल वर्स इन कृष्णा कॉन्शियसनेस वन इज टू एक्ट फार्मली। तो हम भक्ति मार्ग में स्ट्रांग होने के लिए हमको फार्मली भगवान का सेवा करना पड़ेगा, सिंगल पॉइंट अटेंशन में करना पड़ेगा, एंड गुरु को जो है उनको जानना पड़ेगा कि वो कृष्ण का रिप्रेजेंटेटिव है, एंड वी शुड एक्ट एक्सेप्ट हिज इंस्ट्रक्शन ऑफ द बोनाफाइड स्पिरिचुअल मास्टर इज वन्स मिशन इन लाइफ। तो हम लोग का यही होना चाहिए कि गुरुदेव हमको क्या इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं उसी इंस्ट्रक्शन को हमारा लाइफ का मिशन बनाना चाहिए। लेकिन हम लोग क्या करते हैं, 1000 लोग का इंस्ट्रक्शन लेते हैं और 1000 लोग का आपको सेटिस्फाई करना ट्राई करते हैं, तो कभी भी किसी को सेटिस्फाई नहीं कर पाएंगे। इसलिए श्रीला विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर जो है गुरुपाष्टक को मॉर्निंग में हम लोग जो गाना गाते हैं उसमें 8 श्लोक में बोलते हैं, 8 श्लोक में, जस्य प्रसाद भगवत प्रसाद हो जस्य अप्रसादान न गति कुतोपि। तो अगर भगवान का किस कृपा पाने के लिए गुरुदेव का कृपा होगा तो भगवान का कृपा होगा, इसीलिए ध्यान स्तुभम सतस्य यशस्त्री संध्याम। तो इसीलिए गुरुदेव को दिन में 3 बार 3 संध्याम मॉर्निंग ऊपर शाम को उनका गुणगान करना है, उनको ध्यान करना चाहिए, तभी तो भगवान का उनका इंस्ट्रक्शन को याद करना चाहिए, उसी हिसाब से हमें लाइफ को लीड करना चाहिए। तो उसी से गुरुदेव खुशी होंगे, गुरुदेव खुशी होने से कृष्ण खुशी होते हैं। तो बाई सेटिस्फेक्शन विद स्पिरिचुअल मास्टर द सुप्रीम पर्सनालिटी गॉड हैड बिकम सेटिस्फाइड, एंड बाई नॉट सेटिस्फाइंग द स्पिरिचुअल मास्टर देयर इज नो चांस ऑफ बींग प्रमोटेड टू द प्लेन ऑफ कृष्ण कॉन्शियसनेस। हम लोग देखते हैं कि भगवत रास्ते में आगे बढ़ने के लिए गुरुदेव को सेटिस्फाई करना पड़ेगा, और गुरुदेव को डिससेटिस्फाई कर दिया या उनका बात को नहीं माने तो हमारा स्पिरिचुअल प्रोग्रेस नहीं हो सकता है। तो आई शुड देयरफॉर मेडिटेट एंड प्रे फॉर हिज मर्सी 3 times a day एंड ऑफर माई रेस्पेक्टफुल ऑबेसेंसेस ऑन टू हिम माई स्पिरिचुअल मास्टर। तो इसलिए हम 3 संध्या गुरुदेव को प्रणाम करें, उनको ध्यान करें, उनका जो क्वालिटी को मेडिटेट करें, उनका खुशी क्या है उसको मेडिटेट करें, उसकी चेष्टा करें। दिस होल प्रोसेस हाउएवर डिपेंड्स ऑन परफेक्ट नॉलेज ऑफ द सोल बियॉन्ड कॉन्शियसनेस ऑफ बॉडी नॉट थियोरिटिकली बट प्रैक्टिकली। तो वेन देर इज नो लॉन्गर ए चांस फॉर सेंस ग्रेटिफिकेशन मैनिफेस्टेड इन फ्रूटिव एक्टिविटीज, वन हु इज नॉट फार्मली फिक्स्ड इन माइंड इज डाइवर्टेड बाई वेरियस टाइप्स ऑफ फ्रूटिव एक्ट्स। तो हमारा भक्ति में नहीं रहेगा मन तो विभिन्न प्रकार जो फ्रूटिव एक्टिविटीज मतलब कोई पाने का आशा में रहता है, मेटेरियल गेन के आशा में। तो इसीलिए ये माइंड मेटेरियल गेन तो डिफरेंट भगवान का सेवा में स्थित नहीं पाता है। तो इस के लिए तो ये हो गया आज का जो डिस्कशन है, ये बहुत इम्पोर्टेंट श्लोक है, प्रभुपाद इसी श्लोक को लेके अपना लाइफ को आगे बढ़ाए हैं, उनका गुरुदेव को इंस्ट्रक्शन सीरियस लिए। तो ये शायद बुद्धि एक है कि नंदन भू शाखाई अनंत बुद्ध अभिषय।